लाइफ में पहली बार ट्राई किया ग्रेवी चाप। तो हेलो गाइस, तो आज हम जा रहे थे रोज की तरह घूमने के लिए। तो मैं दिखी रैंडम में एक लड़की, यार इतनी क्यूट सी थी, मतलब बेबी इतनी ज़्यादा क्यूट थी ना, आपको जितनी वीडियो में दिख रही थी ज़्यादा रियलिटी में थी। और शैतानी बहुत थी, मतलब खूब नाखून वाखून लगा रही थी। मुझे तो बहुत ज़्यादा क्यूट लगी, तो थोड़ा बहुत काम वगैरह करवाया। और मुझे आज खाना था ग्रेवी चाप और रोटी, क्योंकि मेरा पीजे खाने का बिल्कुल दिल नहीं करता। मैंने कहा थोड़ा बाहर से खाती हूँ, थोड़ा सामान वगैरह लिया, थोड़ा घूमे वगैरह। उसके बाद चले गए थे मेडिकल, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। 2 हफ्ते से तबीयत ख़राब हो रही है, तो दवाई ले ली मैंने। आपको मेरे गले से लग ही रहा होगा। फिर घर आके मैंने खाई थी चाप और रोटी। यार इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है, मतलब खा के मज़ा आ गया। आप लोग जरूर